Hello and welcome to Prakstar classes. Today in this video we'll go through the poem No Men Are Foreign. Now this poem has been written by James Kirkup. His full name was James Faulkner Kirkup. He was born on April 23rd, 1918 and died on May 10th, 2009. He was an internationally acclaimed poet, novelist, playwright and a translator. This poem talks about peace and harmony amongst the peoples of the world. ये पोएम वैश्विक शांति और एक दूसरे के साथ कदम से कदम मिला के चलने की भावना को ही प्रदर्शित करती है. Now, No Men Are Foreign poem was written in the 1940s. Remember, when the World War II had come to an end and people of the colonized nations were revolting against the oppressive rule of the colonial powers. तो जब ये पोएम जो है 1940 के दशक में लिखी गई थी, जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड ख़त्म हो गया था और जो गुलाम देश थे या जिन देशों को यूरोपियन देशों ने अपने कंट्रोल में या अपने कब्ज़े में किया हुआ था, उन देशों के लोग अंग्रेज़ी या जो बाहर की पावर थी, जो कॉलोनियल पावर थी, उसके ख़िलाफ़ वो रिवोल्ट कर रहे थे. The sense of racial superiority of the colonial powers was being rejected by the local citizens. तो चूँकि ये लोग अपने आप को सुपीरियर समझते थे, जो कॉलोनियल पावर्स थे, और इस चीज़ का विरोध वहाँ की लोकल जनता करती थी. Kirkup's poem echoes these sentiments and he wants his readers to celebrate these differences rather than to be enslaved because of them. कर्कप की ये पोएम जो है यही सेंटिमेंट्स को प्रदर्शित करती है और वो चाहते हैं अपने रीडर्स से, वो ये कहने की कोशिश करते हैं कि ये जो हमारे बीच जो थोड़े बहुत भेद हैं कलर का या वेशभूषा का या जो भी चीज़ों का, उसको हम इंजॉय करें, उसको सेलिब्रेट करें, ना कि उसके गुलाम बन के रह जाएं. वी हैव मैनी वेज ऑफ थिंकिंग अबाउट पीपल और थिंकिंग अबाउट अदर पीपल एज बीइंग डिफरेंट फ्रॉम अस. They may belong to different countries or religion, race, or speak different languages and may have different lifestyles, etc. In this poem, No Men Are Foreign, however, the poet reminds us of the many ways in which we all are the same, for we all are humans. इस पोएम के माध्यम से पोएट ने ये बताने की कोशिश करी है कि हम लोगों को, दूसरे लोगों को अलग अलग नज़रिए से देखते हैं. हम उनको अलग इसलिए समझते हैं क्योंकि शायद वो दूसरे देशों से आते हैं, दूसरे धर्मों का पालन करते हैं, दूसरी रेस के हैं या भाषा दूसरी बोलते हैं या डिफरेंट लाइफस्टाइल है. और इस पोएम के थ्रू वो ये बताना चाहते हैं कि जो ये डिफरेंसेस हैं वो समानताओं से बहुत कम हैं. जो समानताएं हमारे आपस में हैं दुनिया के सभी लोगों के बीच, उसके मुकाबले में ये जो फ़र्क है या जो डिफरेंसेस हैं वो बहुत कम हैं और उनकी जो वैल्यू है वो बहुत कम है या बहुत छोटी. ही टेल्स पीपल टू गिव अप नैरो नेशनलिज्म एंड स्टॉप बिल्डिंग नैरो डोमेस्टिक वॉल्स. वो ये बताने की कोशिश करते हैं इस पोएम के माध्यम से कि ये जो संकीर्ण सोच है राष्ट्रीयता वाली या राष्ट्रवाद वाली, इसको हमें ख़त्म करना चाहिए और जो हम घरेलू दीवारें, डोमेस्टिक वॉल्स या घरेलू दीवारें खड़ी कर लेते हैं अपने आसपास धर्म के आधार पे या जाति के आधार पे वगैरह वगैरह, उसको हमें रोकना चाहिए. ही सजेस्ट्स नॉट टू डिस्टिंग्विश पीपल as these nations are artificially constructed by us on the basis of race, religion, color or origin. These differences are superficial and not real. वो ये कहते हैं इस पोएम के माध्यम से कि ये जो दीवारें हैं या ये जो रेखाएं हमने खींच रखी हैं, जो बाउंड्री और बॉर्डर हमने बना रखे हैं अलग अलग देशों के, ये हमारे द्वारा खुद से बनाए गए आर्टिफिशियल बॉर्डर्स हैं, आर्टिफिशियल लाइंस हैं, अदृश्य रेखाएं हैं जो हमने अपने इमेजिनेशन से बनाई है. ये रियल नहीं है. भगवान ने ऐसा नहीं बनाया. भगवान ने सबको एक जैसा बनाया है और कोई डिफरेंस नहीं किया है हम लोगों के बीच में.
अब हम पोएम पढ़ लेते हैं और पोएम पढ़ने के बाद स्टैंजा वाइज इसको समझने की कोशिश करेंगे। अब पोएम स्टार्ट होती है। नो मैन आर फॉरेन, जेम्स कर्कअप। रिमेंबर, नो मैन आर स्ट्रेंज, नो कंट्रीज फॉरेन। Beneath all uniforms, a single body breathes like ours. The land our brothers walk upon is earth like this, in which we all shall lie. The second stanza. They too, aware of sun and air and water, are fed by peaceful harvests, by war's long winters starved. Their hands are ours, and in their lines we read a labor not different from our own. Third stanza. Remember, they have eyes like ours that wake or sleep, and strength that can be won by love. In every land is common life that all can recognize and understand. Stanza 4. Let us remember, whenever we are told to hate our brothers, it is ourselves that we shall dispossess, betray, and condemn. Remember, we who take arms against each other. Stanza 5. It is the human earth that we defile. Our hells of fire and dust outrage the innocence of air that is everywhere our own. Remember, no men are foreign and no country strange. Let's move on to the explanation part. In the first stanza, the poet emphasizes on the fact that no one is strange and no countries are foreign. Now he means that the whole earth is our homeland and all the countries are just like ours. It's one earth, so how can one earth be different somewhere else? अब वो यही कहना चाह रहे हैं या इस चीज़ पे वो जोर देना चाह रहे हैं कि no one is strange and no countries are foreign. वो यही कहना चाहते हैं कि ये धरती एक है, एक धरती है, और एक धरती पे जितने लोग, जितनी कंट्रीज़ रहते हैं वो बिल्कुल हमारी ही तरह हैं, हमारे और उनके में कोई भी फ़र्क नहीं है। और वो ये कहना चाहते हैं कि अगर हमारी धरती हमारे यहाँ ऐसी है तो दूसरी जगह दूसरी नहीं हो जाती, वो बिल्कुल वैसी ही है जैसे यहाँ पर है। मेन आर आवर ब्रदर्स, और वो ये कह रहे हैं कि हाँ, इन आदमी जो हैं, जो लोग वहाँ रहते हैं, वो हमारे भाई बंधु हैं। दे आर्ट स्ट्रेंज, वो हमसे अलग नहीं है, वो हमसे जुदा नहीं है, वो बिल्कुल हमारी तरह है। ही फर्दर सेज नो मैटर व्हाट टाइप ऑफ क्लोथ्स दे वियर। यूनिफॉर्म का मतलब, यूनिफॉर्म हियर इट इज़ नॉट जस्ट लिमिटेड टू आर्मी और मिलिट्री। वो कह रहे हैं कि ये इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो किस प्रकार के कपड़े उन्होंने पहन रखे हैं। उन कपड़ों के नीचे, उन कपड़ों के भीतर, इनसाइड दैट क्लॉथ, इनसाइड दैट यूनिफॉर्म दैट दे आर वेयरिंग, यू नो, अ सिंगल बॉडी इज़ ब्रीदिंग जस्ट लाइक अस। वो ये कह रहे हैं कि उन कपड़ों के नीचे, उन कपड़ों के अंदर जो एक शरीर या एक बॉडी जो है वो सांस ले रही है, वो बिल्कुल हमारी तरह की है। सो हाउ कैन दे बी डिफरेंट और स्ट्रेंज, तो वो कैसे हमसे अलग या हमसे डिफरेंट हो सकते हैं। इन स्टैंजा 2 यहाँ पे जो फ्रेज़ है दे के बाद कॉमा फिर टू जो पहली है, दे टू, हियर इट मीन्स अदर्स, यानी दूसरे लोग। वो ये कहते हैं कि जिस तरह से हम लोगों को ज़रूरत पड़ती है या ज़रूरत है सन की, एयर की, वाटर की जीने के लिए, सिमिलरली उसी तरह से उनको भी ये चीज़ें चाहिए, इनके बिना वो भी सर्वाइव नहीं कर सकते। दे टू हियर, poet then says that they eat the same peaceful harvest which we eat. पोएट ये कहना चाहता है कि वो लोग वही भोजन करते हैं जो हम करते हैं, उसी तरह का भोजन करते हैं जो हम करते हैं। अब द वर्ड हार्वेस्ट हियर इट मीन्स, यू नो, टू पिक, कलेक्ट क्रॉप्स और टू कलेक्ट प्लांट्स, एनिमल्स और फिश टू ईट। यही काम हम भी करते हैं। एंड दिस कैन बी डन ओनली व्हेन देयर इज़ पीस, और ये काम हम तभी कर पाएंगे जब शांति व्यवस्था होगी, जब हर जगह शांति होगी, तभी हम ये काम अच्छे से कर पाएंगे। बट ड्यूरिंग वॉर्स पीपल आर स्टार्व्ड, और वो ये कहना चाह रहे हैं कि वॉर के समय लोगों को भूखमरी का शिकार होना पड़ता है। और वो इसको कंपेयर कर रहे हैं, ही कंपेयर्स एट टू लॉन्ग विंटर्स, जैसे विंटर
बहुत समय तक रहता है और जाता नहीं है जल्दी, और विंटर में जानवर जो है वो हाइबरनेशन में चले जाते हैं, फूड क्रॉप्स ग्रो नहीं करते हैं या सारे क्रॉप्स ग्रो नहीं कर पाते जो जिनकी हमें ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसीलिए वो इसको कंपेयर कर रहे हैं वॉर को लॉन्ग विंटर्स से, क्योंकि विंटर्स में अक्सर करके इस तरह की चीज़ें भुखमरी वाली या फूड शॉर्टेज वगैरह वाली चीज़ें होती हैं। He further says that their hands are just like ours, which does the same labor or work as we do to earn our livelihoods. और वो ये कह रहे हैं कि उनके हाथ बिल्कुल हमारे जैसे हैं, जो उतनी ही मेहनत करते हैं जितना हम करते हैं अपना भोजन या अपने परिवार के लिए भोजन इकट्ठा करने में या जीवन निर्वाह करने के लिए। Stanza 3. In these lines, poet further argues and puts forward more similarities and says that their eyes are also like us. They sleep, wake like ours. तीसरी स्टांजा में पोएट इस बात पे और ज़ोर देते हैं और कुछ और तथ्य सामने रखते हैं हमारे कि उनकी आँखें बिल्कुल हमारे जैसी हैं, वो भी सोती हैं, जागती हैं, बिल्कुल वैसी ही जैसी हमारी आँखें करती हैं। और फिर ये कह रहे हैं कि एंड द लव एंड सिंपथी ऑफ द अदर्स कैन बी वन बाय लव। वो ये कह रहे हैं कि हम दूसरों का प्यार और रिस्पेक्ट या सम्मान उनका जीत सकते हैं सिर्फ प्यार से। ही इज़ ट्राइंग टू से दैट इवन द माइटीएस्ट कैन बी वन बाय लव। वो कहना चाहते हैं कि ताकतवर से ताकतवर इंसानों को भी हम जीत सकते हैं, उनका दिल जीत सकते हैं थ्रू लव। Further, he tells that whether we go to any part of the world, life is similar. Everyone does the same things to live. Here, he also means the same resources that we all use. वो ये कहना चाहते हैं आगे कि चाहे हम दुनिया के किसी भी हिस्से में चले जाएं, किसी भी कोने में चले जाएं, सब जगह लाइफ जो है वो सिमिलर है, वैसी ही है जैसी हम जीते हैं। वही काम वो करते हैं जीने के लिए जो काम हम करते हैं, या जो काम वो करते हैं वही काम हम भी करते हैं। और वो ये कहना चाहते हैं कि हम वही रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं, वही सेम रिसोर्सेज संसाधन जैसे कि लैंड, एयर, वाटर, सन। और स्टैंजा 4. नाउ द पोएट कॉशंस, या वो हमें इस बात की चेतावनी देते हैं और सजेस्ट्स टू बी अवेयर ऑफ पीपल हु टेल अस टू हेट आवर ब्रदर्स। वो चेतावनी देते हैं कि हम ऐसे लोगों की बात ना सुने जो हमें ये कहते हैं कि हम दूसरों से घृणा करें या उनसे नफ़रत करें। बिकॉज व्हेन वी डू दिस वी विल एक्चुअली बी हार्मिंग आवरसेल्व्स। वो ये कहते हैं कि जब हम ऐसा करते हैं या करेंगे तो हम अपना ही नुकसान करेंगे। एंड ही सेज दैट वी विल बिट्रे आवरसेल्व्स एज ह्यूमंस, वी विल डिप्राइव आवरसेल्व्स ऑफ अ पीसफुल लाइफ एंड वी विल पनिश आवरसेल्व्स। वो ये कहते हैं कि अगर हम ये करते हैं, हम दूसरों से नफ़रत या घृणा करते हैं, तो हम अपनी ही पीठ में छुरा भोंकेंगे या हम अपने इंसानियत से ही गद्दारी करेंगे, इंसानियत को ही धोखा देंगे और हम अपने आप को उस चीज़ से वंचित कर लेंगे जो खुशनुमा ज़िंदगी है, जो खुशहाल ज़िंदगी है, जो पीसफुल शांति वाली ज़िंदगी है, उससे अपने आप को वंचित कर लेंगे। क्योंकि युद्ध में अगर हम भिड़ गए या लड़ने झगड़ने में भिड़ गए तो शांति नहीं मिल सकती। एंड वी विल पनिश आवरसेल्व्स, और हम अपने आप को सज़ा देंगे, हम इंसानियत को सज़ा देंगे। वी टेक अप आर्म्स अगेंस्ट ईच अदर, अगर हम एक दूसरे के खिलाफ हथियार उठा लें तो हम अपने आप को ही सज़ा देंगे, हम अपने आप को ही पनिश करेंगे। वो यही यहाँ पे कहना चाहते हैं। और हमने वी हैव हर्ड अबाउट द काइंड ऑफ डैमेज एंड डिस्ट्रक्शन द 2 वर्ल्ड वॉर्स हैव कॉज्ड। और हमें पता है, हमने सुना है कि कितना नुकसान जो 2 विश्व युद्ध हुए थे, वर्ल्ड वॉर्स हुए थे, उन्होंने कितना नुकसान किया था। मिलियंस वे किल्ड, द वॉर वाइप्ड आउट द यंगर जनरेशन एंड लेफ्ट मिलियंस ऑफ चिल्ड्रन एज ऑर्फन्स हु वर डिप्राइव्ड ऑफ अ फैमिली एंड द लव ऑफ देयर पेरेंट्स। और वर्ल्ड वॉर का परिणाम क्या निकला था? लाखों लोगों की जानें चली गई थी और पूरा यंगर जनरेशन जो युद्ध में लगा हुआ था वो ख़त्म हो गया था, और लाखों बच्चे अनाथ हो गए थे और अपने फैमिली और अपने परिवार या अपने माता पिता के प्यार से वंचित हो गए थे। तो ये सारा का सारा जो है वो इंसानियत को ही
सज़ा देने वाली चीज़ें हैं। तो इसलिए वो यहाँ पे चेतावनी देते हैं कि ऐसी कोई चीज़ या ऐसी कोई हरकत हम ना करें। फिफ्थ स्टैंजा। The poet in these lines talks about the results of our such actions. He says that we, through these actions, will assault, spoil, and bring damage to our own earth, our human earth. इस फिफ्थ स्टैंजा में पोएट यही कहना चाहते हैं कि ये बताना चाहते हैं कि हमारे इन हरकतों का क्या परिणाम निकल के आ सकता है। और वो ये कहते हैं कि हमारी इन हरकतों की वजह से हम अपनी धरती को नुकसान पहुंचाएंगे, अपनी धरती को स्पॉइल करेंगे, उसको डैमेज करेंगे और वातावरण को दूषित करेंगे और ख़राब करेंगे। He further says that the hell that we create through mass impures the environment, especially the air which we breathe, and this is our own air. और वो ये बताते हैं कि एग्ज़ाम्पल देके कि अगर हम हथियारों का इस्तेमाल करके वो हथियार जो आग और राख फेंकते हैं और पॉइजनस गैसेस बाहर निकालते हैं, उसकी वजह से पूरा एनवायरनमेंट गंदा होता है, ख़राब होता है, पोल्यूट होता है। और ख़ासकर वो हवा जो हमारे लिए कितनी बेशकीमती है, जिससे हम जो हम सांस लेते हैं, अगर वो हवा दूषित हो गई तो बहुत दिक्कत होगी। एंड दिस इज़ आवर ओन एयर, और ये हमारी अपनी हवा है। फाइनली इन द लास्ट लाइन ही रिमाइंड्स अस अगैन टू कंक्लूड द पोएम ख़त्म करने के लिए उन्होंने दोबारा से हमें रिमाइंड किया है कि रिमेंबर दैट नो मैन आर फॉरेन एंड नो कंट्री स्ट्रेंज, यानी कोई बाहरी नहीं है और कोई देश अलग नहीं है। Thank you so much for watching, and thank you for joining in. Please do not forget to like, subscribe and share our channel. Thank you.